गाइस मेरे पास आ चुका है, देख सकते हो रेड गियर और क्या लिखा, हाँ रेड गियर ब्लेज कीबोर्ड। खैर तो अगर इसके बारे में बात करें तो इसमें तुम्हें मिलता है कीबोर्ड, जो कि निकाल दिया है मैंने, ये रखा हुआ है मेरे सामने। और इसमें क्या निकला था मैं बता देता हूँ तुमको। और ये स्टिकर निकला था। तो ये स्टिकर तुम्हें देखने को मिल जाता है इसके डिब्बे में। और तो और इसमें तुम्हें ब्रीदिंग इफेक्ट देखने को भी मिल जाता है, जो कि तुम फंक्शन की और स्क्रॉल लॉक को प्रेस करोगे एक साथ तो वो इफेक्ट स्टार्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो देखो कीबोर्ड को तो ये रहा कीबोर्ड, कुछ ऐसा है। 3 कलर देखने को तुम्हें मिल जाते हैं। और बात करें इसके बिल्ड क्वालिटी की तो भाई पूरा एल्यूमिनियम का बना हुआ है, भारी है, बहुत ज्यादा भारी है। और इसके प्राइस की बात करें तो प्राइस है कम से कम पूरे मतलब 1000 रुपये का, नहीं मतलब 980 रुपये का। तो 20 रुपये 980 रुपये के सामने कुछ भी नहीं है। खैर, और इसमें तुम इसके ब्राइटनेस को भी कंट्रोल कर सकते हो। फंक्शन और पेज डाउन दबाओगे तो ब्राइटनेस कम होगा, फंक्शन और पेज अप दबाओगे तो ब्राइटनेस ज़्यादा होगी। और जो इसके अंदर एक फीचर है ना, वो है फ्लोटिंग की आर्किटेक्चर। मतलब ऐसा बनाया गया है ना इसको, मतलब लगता है कि भाई कीज जो है ना इसके सारे हवे में। अगर तुम इसको साइड में से देखोगे तो तुम्हें लगेगा कि ये तो हवे में है। तो जहाँ तक मैंने इसको यूज़ करा है तो मुझे काफ़ी पसंद आया। हाथ रखते ही टाइप हो जाता है, हाथ रख के बस सोचो तुम्हें क्या लिखना है, यूं टाइप हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। वेलकम गाइस, पीसी के एएसएमआर में आपका स्वागत है। तो शुरू करते हैं फटाफट। क्या आप गैस कर सकते हैं मैंने क्या लिखा? मैंने लिखा आर्यन कृष्ण आत्रे। क्या मैं फिर से लिख दूं? लिख देता हूँ। Shut the f up. और पीछे तुम्हें इसके स्टैंड देखने को मिल जाते हैं, जो कि तुम खड़ा बैठा सकते हो अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से। तो एक लास्ट बार मैं तुमको फिर से बता देता हूँ कि यार बहुत बढ़िया कीबोर्ड, ले लो, तुम ले लो, सोच क्या रहे हो, ले लो। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। बाय।